तरह से ये चैन की सांस ले सकते हो इस नोज ब्रीदिंग स्ट्रिप से जो मिलेगी आपको अभी सिर्फ हैप्पी होम्स में। और ये काफी यूजफुल प्रोडक्ट है, ये आपके नोज को 80% ओपन कर देगी, जिससे कि आप काफी अच्छे से सांस ले पाओगे और इससे स्नोरिंग की प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाएगी। और ये काफी कंफर्टेबल भी है। और इस नोज ब्रीदिंग स्ट्रिप के साथ में आपको 15 डेज का इंटेक टैब्स भी मिल जाएंगे और डिफरेंट साइज के 4 इंटेक बैंड्स भी मिल जाएंगे और एक मैग्नेटिक एप्लीकेटर भी मिल जाएगी। और ये नोज ब्रीदिंग स्ट्रिप मिल रही है आपको अभी हैप्पी होम्स में सिर्फ 109 रुपीज में। तो इसको परचेस करने के लिए जल्दी विजिट करो गाइस हैप्पी होम्स।